जे 6 दिन वास्ते सिक्योरिटी विड्रॉ की सी तां इह फेसबुक सोशल मीडिया प्रोपोगंडा बाकी स्टेट च क्या हिमाचल ते गुजरात दे इलैक्शन जितने वास्ते या हरियाणा दे इलैक्शन लड़न वास्ते किया गया सीगा जिहदे करके साडे पंजाब दा इक पुत मारिया गया इन्हां दा की गया कि भगवंत मान अपने न्याणे पंजाब च बुलाऊगा कि इत्थे आ के रहण उह लोकां दे पुत्तां नूं तां कहिंदा है वी असीं पंजाब नूं इन्ना सुखाला बनावांगे कि लोकां दे न्याणे आ के लोक आ के पंजाब च रहना पसंद करनगे किहड़ा सिंगर मैनूं दस दो अज पंजाब च रहना चाहुंदा उह कल्ला ही कलौता ऐसा सीगा जिहड़ा अपने पिंड च टिब्बियां दा पुत कहा जांदा उहनूं जिथे रेते दे टिब्बे हुंदे सी बड़े बड़े बुरा हाल सी पिंड दा उत्थे पिंड च रहिंदा सीगा इहो जिहा रग विच टिड्डे च की है वी जिहड़े उहनूं 45-45 गनमैन दित्ते गए ने इहो जिहा अरविंद केजरीवाल च की है कि जिहड़ा मुख मंत्री दा उह जैड प्लस सिक्योरिटी वी लई फिरदा सेंटर सरकार ते ते पंजाब दे वी 90 कमांडो लई फिरदा मैं फिर कहना चाहना भगवंत मान नूं कि भाई इह सोशल मीडिया कंपेन नहीं है कि जे माड़ी जी गलत चल गई तां उह ट्वीट डिलीट कर लोंगे या विड्रॉ कर लोंगे इह सरकार है सरकार चलाने वास्ते हर एक चीज नूं ढोक के ध्यान नाल रखना पैंदा है पर दूजी गल इह वी हैगी है कि पंजाब जिहड़ा है दिल्ली और पंजाब दे विच फस के रह गया समझ नहीं आ रहा कि ना अफसरां नूं समझ आ रहा हुक्म असीं दिल्लीओं लईए पंजाब तों लईए ना होर किसी नूं समझ आ रहा ते मैनूं लगदा उहदा वी इक वड्डा खामियाजा पंजाब भुगत रहा कि कानून इजाजत दिंदा कि किसी सिक्योरिटी वापस लईए ते उसदे कागज जो ने सोशल मीडिया ते पा दो सैक्शन 6 क्लॉज 2 दा जिहड़ा सब क्लॉज बी है उह स्टेट वास्ते है ਵੀ ਸਟੇਟ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਕਰੇਟ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ ਆ ਤੁਸੀਂ ਪਰਸਨਲ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਬ੍ਰੀਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਆਪੇ ਲੀਕ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰੌਲਾ ਪਾਇਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਿਡਰਾਅ ਕਰ ਲਈ ਅਸੀਂ ਡੇਰਾ ਦੇ ਮੁਖੀਆਂ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਿਡਰਾਅ ਕਰ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਿਡਰਾਅ ਕਰ ਲਈ ਅਸੀਂ 424 ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਿਡਰਾਅ ਕਰ ਲਈ ਕੌਣ ਹੈ ਇਹ ਲੀਕ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਪੱਤਰਕਾਰ ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ ਸੋ ਕਾਲਡ ਪੱਤਰਕਾਰ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ 50 ਨੰਬਰ ਕੋਠੀ 'ਚ ਪੱਕਾ ਹੀ ਡੇਰਾ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ 12 ਮਈ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਪੇਜ 'ਤੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ 'ਤੇ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਗਜ਼ ਮੈਂ ਇਸ 'ਚ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਦੱਸੂੰਗਾ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ 2 ਜਣਿਆਂ ਨੇ ਹਾਈਕੋਰਟ ਰਿਟ ਵੀ ਪਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਇਸ 'ਚ ਹੈਗੇ ਨੇ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਪੇਜ 'ਚ ਲਿਖ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਹੀ ਕਰਦਾ ਔਰ ਉਹ ਸੀਕਰਟ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ 'ਤੇ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਅਲੋਂਗ ਵਿਦ ਨੇਮ ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਕਿੰਨੀ ਵਿਡਰਾਅ ਹੋ ਗਈ ਆਸਕ ਦੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇਹ ਤਾਂ ਐਕਟ ਦੀ ਵਾਇਲੇਸ਼ਨ ਹੈ 28 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੇਜ 'ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ ਔਰ 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਅਖਬਾਰ 'ਚ ਤਕਰੀਬਨ 25 1/4 ਪੇਜ 'ਤੇ ਪੂਰੀ ਖਬਰ ਲੱਗੀ 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਜਦ ਖਬਰ 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਲੱਗੀ ਹੈ ਜੇ ਇਹ ਕਹਿ ਵੀ ਦੇਣ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਜੀ ਅਖਬਾਰ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਪੇਜ 'ਤੇ 28 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪੈ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇਹ ਸੋ ਕਾਲਡ ਪੱਤਰਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਪੇਜ 'ਤੇ 12 ਮਈ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪੈ ਗਿਆ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਜਿਹੜਾ ਦੱਬ ਕੇ ਰੌਲਾ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬਈ ਬੁਲਟ ਪਰੂਫ ਗਾੜੀ ਸੀ ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਤੋ ਬੁਲਟ ਪਰੂਫ ਗਾੜੀ ਕਿਉਂ ਲੈ ਗਿਆ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਅਕਲਾਂ ਨੂੰ ਬੇਸਮਝਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਵਾਂ ਕਿ N94 ਵੈਪਨ ਐਸਾ ਵੈਪਨ ਹੈ ਕਿ ਬੁਲਟ ਪਰੂਫ ਗੱਡੀ ਵੀ ਪਾੜ ਕੇ ਲੰਘ ਜਾਂਦੀ ਗੋਲੀ ਉਹਦੀ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲ ਦੀ ਹੱਤਿਆ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਹੱਤਿਆ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਈ ਸਵਾਲ ਇਸ ਸਮੇਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਅਹਿਮ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਗਨ ਆਈ ਕਿੱਥੋਂ ਕੌਣ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਉਸ ਅਗਲਾ ਸਵਾਲ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਾਪਸ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਸਦੇ ਕਾਗਜ਼ ਜੋ ਸੀਕਰਟ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ VVIP ਕਲਚਰ ਜੋ ਹੈ ਉਸ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੋਟ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਤੱਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਤਹਿਤ ਕਿ ਕੋਈ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਜਨਤਕ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਇਹਨਾਂ ਜੋ VIP ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਾਪਸ ਲਈ ਹੈ ਇਸ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਜਨਤਕ ਕਰਨਾ ਕੀ ਅਪਰਾਧ ਹੈ ਜੇ ਜਨਤਕ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਤਾਂ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਲੀਕ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਗਏ ਉਹ ਲੀਕ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਜਾਂ ਕੀਤੇ ਕਿੰਨੇ ਨੇ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਇਹ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਸ਼ਖਸ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਜਾਂ ਅਸੀਂ VVIP ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਵਾਲੀਆ ਅਤੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਤੱਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਤਹਿਤ ਕਿ ਵਾਕਈ ਹੀ ਇਹ ਪੋਸੀਬਲ ਹੈਗਾ ਵਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਨਿਊਜ਼ 'ਤੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲ ਦੀ ਹੱਤਿਆ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਈ ਸਵਾਲ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਵਾਲ ਨੇ ਜੋ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਪਾਏ ਗੰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਉਸ ਉੱਪਰ ਵੀ ਹਲੇ ਸਵਾਲ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ ਕੌਣ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਕਿਸ ਐਡਰੈਸ ਉੱਤੇ ਆਈ ਉਸ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਸਵਾਲ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਾਪਸ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪਾਰਟੀ ਆ ਕੇ ਮੀਡੀਆ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ
कि असी इस सिक्योरिटी वापस ले ली और उसके कागज़ भी लीक हो जाते हैं कि कानून इजाजत देता कि किसी सिक्योरिटी वापस लई है तो उसके कागज़ जो ने सोशल मीडिया से पा दो। देखो बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि साडा एक छोटा वीर जिहड़ा पंजाब की मिट्टी नाल जुड़िया होया सीगा, देखो सारे फिंगर बाहर जाके रह रहे हैं, कोई मोहाली चंडीगढ़ रह रहे हैं, वो कल्ला ऐसा टॉप स्टार मैं कहूँगा, एक उभरदा सितारा भी नहीं कहूँगा, चमकया होया सितारा जिहड़ा अपने पिंड च रह रहा सीगा, ट्रैक्टरां ते अपने खेत भी बांधदा सीगा, लोकां च भी जाके मिलदा सीगा, ते इह जिहा इक जिहड़ा बार बार जो सरकार कहिंदी असीं बाहरों इदां दा पंजाब बनावांगे, बाहरों आके साडे मुंडे लोक दुबारा पंजाब च वसण, पर जिहड़ा असल च धरती दे प्रेरित कर रहे थे लोगों को भी अपना पंजाब ही बहुत वधिया खुशहाल पंजाब बन सकता है, उहदा मर्डर हो जाना और वह भी सरकार की अणदेखी ते अणगहली करके बहुत ही शर्मनाक है। पहला असीं दीप सिद्धू गवाया ते हुण असीं सिद्धू मूसेवाला गवा लिया, होर किन्नियां क जिहड़े जिन्हां दे नंबर ये सरकारां दी अणगहलियां करके सरकारां दे नाकामियां करके लगणगे, ये हुण अगे देखण दी गल है। मैं तां आस करूँगा कि घट्टो घट लोग हुण जाग जाण। हुण तुसीं गल कीती पहलां तां गन दी गल कीती, देखो पंजाब दे हालात इस कदर बिगड़ चुके ने, खैर 1984 च असीं छोटे छोटे सीगे पर असीं माहौल देखिया, मंडल कमीशन का माहौल भी देखिया, बिड़ बड़ी हाहाकार सारों पासे हुंदी, हरेक किसी का घर तो निकलना दुब्बर होया हुंदा सीगा, ते अज दे हालातों च इक रॉकेट लॉन्चर दे नाल इंटैलीजेंस दफ्तर ते हमला हो जाना, N94 जिहड़े लोग बार बार कहने हैं आम आदमी पार्टी का सोशल मीडिया जिहड़ा दब के रौला पाता है कि बई बुलेट प्रूफ गाड़ी थी वो क्यों नहीं गया, तो बुलेट प्रूफ गाड़ी क्यों लेके गया, शायद मैं उन्होंने बेअकलों बेसमझा दस देव कि N94 वैपन ऐसा वैपन है कि बुलेट प्रूफ गड्डी भी पाड़ के लंघ जाती गोली, वो तो बुलेट प्रूफ गड्डी भी होंगी तो भी बचाव होना मुश्किल सीगा। सो हुण एदा खतरनाक वैपन जिहड़ा BSF कोल भी नहीं हैगा, ये पंजाब च किवें आ गया, तो एक वड्डे सवाल जिहड़े सरकार की उसते काबिलियत ते खड़े होंगे इंटैलीजेंस ते खड़े होंगे है। उसके नाल तुसीं फिर सिक्योरिटी की गल की भी सिक्योरिटी वापस के वड्डे वड्डे पोस्टर लाए गए, देखो मैं गन की गल करूँगा, गन आई कितों किस एड्रैस उत्ते आई, कौन लैके आया, कि हले भी कोसा दूर है इस उपर जांच। ये वैपन तो नो डाउट या तो चाइना तो आ रहे हैं पाकिस्तान तो आ रहे हैं, तो ये हुण वो बॉर्डरों पार इत्थे वैपन पहुँच किवें रहे हैं, क्योंकि जब अन्य सफिस्टिकेटेड वैपन साड़ी हाई सिक्योरिटी जिहड़े हाई ट्रेनड कमांडोज जिहड़े हैगे ने उन्हां कोले किते ना किते हुंदे आ, या कोई NFG टाइप के कमांडो जिहड़े आ उन्हां कोले किते ना किते पाए जांदे आ, ते ऑटोमैटिक वैपन जिहड़े हुंदे आ, या फिर कोई हाई प्रोफाइल लीडर हुंदा उन्हां कोल पाए जांदे, या फिर जो अरविंद केजरीवाल को 90 सिक्योरिटी जिहड़ी पंजाब दे कमांडोज भेजे होए आ उन्हां कोल किते ना किते किसी ना किसी कोल जरूर होएगा, ते पर ये उन्हां कोल मारन वालिया कोल किवें आ गया, एक बहुत वड्डी त्रासदी है, तो बहुत वड्डा खतरा पंजाब वास्ते है, रोज़ तो थोड़े सामने किस तरह मर्डर हो रहे हैं पंजाब च, तो ये हालात जिहड़े है लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जिहड़ी है, तो मैनूं तो यह लगता कि DGP साहब आई एम सॉरी टू से एड्डी वड्डी पोस्ट है उन्हां दी, तो मैनूं तो लगता DGP साहब एक सरकारी अहुदा छड्ड के एक राजनीतिक अहुदे के रूप नाल काम कर रहे हैं, तो जो दिल्लियों हुक्म आता वह हुक्म नूं हूबहू बिना अपनी लोकल इंटैलीजेंसी की राय लिते लोकल अपना दिमाग यूज किए तो उमें हूब हू जिमें रिमोट कंट्रोल दिल्ली चलाने की आदि हैगी है, तो मैं लगता वो भी उमें चल रहे हैं, तो पंजाब के हालात बने हुए हैं। हुण अहम सवाल हुंदा है डॉक्यूमेंट, कि डॉक्यूमेंट लीक किया जा सकता है, कि डॉक्यूमेंट अपलोड किया जा सकता है, किसी भी VVIP की सिक्योरिटी वापस ले लें, कि इस उपर कोई कानून है? देखो जो भी किसी को सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाती है खासकर किसी सैलीब्रिटी को की जाती है या किसी होर को की कोई वड्डे लीडर को की जाती है तो वो जी होंगी है इनपुट्स से होंगी है, जिमें थोड़े सामने पंजाब के जो पिछले रौला पाया कि पंजाब के DGP साहब ने दिल्ली के पुलिस कमिश्नर चिट्ठी लिखी कि अरविंद केजरीवाल को खतरा है तो वो सिक्योरिटी वधाई जाए, तो यह मतलब इन्होंने कोई इनपुट से ता ही उन्होंने सिक्योरिटी वधाने को कहा ना, तो एक पासे तो अरविंद केजरीवाल की सिक्योरिटी वधा रहे हैं, पंजाब तो भी 90 कमांडो भेजे जा रहे हैं, जबकि ZPlus सिक्योरिटी ऑलरेडी दिल्ली सरकार ने दिल्ली सेंटर सरकार ने दी हुई है, वो तो बाद भी बढ़ा रहे हैं, तो इतने जोड़े व्डे व्डे सैलीब्रिटी ईवन कि अकाल तख्त साहब के जथेदार साहब यार साड़ी सिखा की सुरमोर संस्था थोड़ी तो शर्म कर लो तुम उन्होंने सिक्योरिटी विड्रॉ करने के करते, और सब तो वही गल है एक हैगा एक्ट द ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट 1923 एक्ट का जोड़ा सैक्शन 6 क्लॉज 2 का जोड़ा सब क्लॉज B है वह स्टेट वास्ते है, भी स्टेट के जोड़े सीकरेट डॉकूमेंट्स है तुम परसनल किसी को दे नहीं सकते, यो सीकरेट डॉकूमेंट सिक्योरिटी डॉकूमेंट्स वो सीकरेट डॉकूमेंट होंगे हैं कि यह इंटरनल इनफॉर्मेशन होंगी है, भी जे जी मान लो थोनू 10 कमांडो दिते हुए हैं तो थोड़ू हाई रिस्क है
ਤੁਹਾਨੂੰ MHA ਤੋਂ ਜਾਂ ਕੋਈ ਉੱਤੋਂ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਕੋਈ ਆ ਜਾਂਦਾ ਚਿੱਠੀ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਵਿਜਰੀ ਥ੍ਰੈਟ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਮਾਂਡੋ ਜਿਹੜੇ 4 ਹੋਰ ਵਧਾ ਦਿਓ ਤੇ 8 ਦੀ ਬਜਾਏ 12 ਕਰ ਦਿਓ ਤੇ ਉਹ ਰਿਕਮੈਂਡੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਟਾਪ ਸੀਕ੍ਰੈਟਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਇੰਟਰਨਲ ਮੈਟਰਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਇੰਟਰਨਲ ਮੈਟਰਸ ਨੂੰ ਪਬਲਿਕਲੀ ਕਰਤਿਆ ਇਹ ਐਕਟ ਦੀ ਵਾਇਲੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਹੈਰਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਚਲੋ ਸਾਡੇ ਉਸ ਭਰਾ ਦੇ ਮਰਡਰ ਤੇ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ FIR ਦਰਜ ਹੋ ਗਈ ਸਭ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਲੈਕੀ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਿਡਰਾਅ ਹੋ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਉਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਦੇਖੋ ਇਹ ਤਾਂ ਇਹ ਐਕਟ ਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰੋ ਫਿਰ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਕਿ ਅੰਨਾ ਟੌਪ ਸੀਕ੍ਰੈਟ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਤੁਸੀਂ ਪਬਲਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਆਹ ਹੈਂਡਲ ਹੈ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪੇਜ ਇੱਕ ਇਸ 'ਚ ਬੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੈਰਾਨੀਜਨਕ ਗੱਲ ਦੱਸੂੰਗਾ ਵਿਜੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੈਰਾਨ ਰਹਿ ਜਾਓਗੇ ਕਿ ਕਿਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਇਹ ਗਿਰੇ ਹੋਏ ਅਤੇ ਘਟੀਆ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਦੇ ਆ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਵੀਰ ਨੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰੀ ਕਿ ਸਾਡਾ ਭਰਾ ਉਹ ਅਤੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਵੀ ਹੋਇਆ ਨੋ ਡਾਊਟ ਦਿਲ ਦਾ ਚੰਗਾ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਚੇਅਰਮੈਨ ਚੂਰਮੈਨ ਦੇ ਲਾਲਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋਈ ਖੜਾ ਅੱਜ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ BJP 'ਚ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ 3 ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਸੀ ਉਹਦੇ ਫਾਇਦੇ ਗਿਣਾਉਂਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮੂਵਮੈਂਟ ਵਧੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ BJP ਛੱਡ ਕੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕੁਛ ਟਾਈਮ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੀ ਮੌਤ 'ਤੇ ਵੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵੀਡੀਓ ਪਲੇ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਕਿਹਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਉਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਬ੍ਰੀਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਆਪੇ ਲੀਕ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰੌਲਾ ਪਾਇਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਿਡਰਾਅ ਕਰ ਲਈ ਅਸੀਂ ਡੇਰਾ ਦੇ ਮੁਖੀਆਂ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਿਡਰਾਅ ਕਰ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਿਡਰਾਅ ਕਰ ਲਈ ਅਸੀਂ 424 ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਿਡਰਾਅ ਕਰ ਲਈ ਕੌਣ ਹੈ ਇਹ ਲੀਕ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਆਹ ਹੁਣ ਇਹ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਪੇਜ ਇਹਦਾ ਔਰ ਇਹ ਖਬਰ ਹੈ 28 ਤਰੀਕ ਦੀ 28 ਤਰੀਕ ਦੀ ਆ ਮੈਂ ਖੁਲਾਸਾ ਕਰੂੰਗਾ ਵੀ 28 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਹੋਇਆ ਇਹ ਖਬਰ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਉਂ ਲੀਕ ਹੋਈ ਆਪ ਦੇ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਪੇਜ 'ਤੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਇਹ ਸਾਫ਼ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਨਿੱਜੀ ਹਿੱਤ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਨਿੱਜੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਬੈਨੀਫਿਟ ਵਾਸਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਪ੍ਰੋਪੋਗੰਡਾ ਆਪਣੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪੇਜ 'ਤੇ ਚਲਾਇਆ ਇਹ ਟਵਿੱਟਰ ਹੈ ਸੌਰੀ ਇਹ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਹੈ ਇਸ 'ਚ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਇਸ 'ਚ ਵੀ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅਤੇ ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਵੀ ਨਾਮ ਹੈ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇਹ ਹੈਗਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਇਹ ਟਵਿੱਟਰ ਪੇਜ ਸੀਗਾ ਔਰ ਵਿਜੇ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਹੈਰਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੱਤਰਕਾਰ ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ ਸੋ ਕਾਲਡ ਪੱਤਰਕਾਰ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ 50 ਨੰਬਰ ਕੋਠੀ 'ਚ ਪੱਕਾ ਹੀ ਡੇਰਾ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ 12 ਮਈ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਪੇਜ 'ਤੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ 'ਤੇ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਗਜ਼ ਮੈਂ ਇਸ 'ਚ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਦੱਸੂੰਗਾ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ 2 ਜਣਿਆਂ ਨੇ ਹਾਈਕੋਰਟ ਰਿਟ ਵੀ ਪਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਇਸ 'ਚ ਹੈਗੇ ਨੇ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਪੇਜ 'ਚ ਲਿਖ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਵਾਹਵਾਹੀ ਕਰਦਾ ਔਰ ਉਹ ਸੀਕ੍ਰੈਟ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ 'ਤੇ ਪਾਉਂਦਾ ਅਲੋਂਗ ਵਿਦ ਨੇਮ ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਕਿੰਨੀ ਵਿਡਰਾਅ ਹੋ ਗਈ ਪਾਸਕ ਦੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇਹ ਤਾਂ ਐਕਟ ਦੀ ਵਾਇਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਸਡੀਸ਼ਨ ਚਾਰਜਿਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਦਰੋਹ ਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਸਟੇਅ ਕਰਤੇ ਸਰਕਾਰ ਆਨਲੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਦੇਸ਼ ਦਰੋਹ ਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਬਣਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਐਕਟ ਅਗੇਂਸਟ ਸਟੇਟ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਸਰਕਾਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸੀਕ੍ਰੇਟ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ਼ੀਅਲ ਐਂਡ ਸੀਕ੍ਰੇਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਉਹ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਫੇਸਬੁੱਕਾਂ 'ਤੇ ਪਾਉਣਾ ਉਹ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ 'ਤੇ ਹਵਾਲੇ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਬੜੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਪਾਉਣਾ ਇਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਾਇਲੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਆ ਉਸ ਸੀਕ੍ਰੇਟ ਐਕਟ ਦੀ ਹੋਰ ਮੈਂ ਖਬਰ ਦੱਸਦਾ 28 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੇਜ 'ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ ਔਰ 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਅਖਬਾਰ 'ਚ ਤਕਰੀਬਨ 1/4 ਪੇਜ 'ਤੇ ਪੂਰੀ ਖਬਰ ਲੱਗੀ 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਜਦ ਖਬਰ 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਲੱਗੀ ਹੈ ਜੇ ਇਹ ਕਹਿ ਵੀ ਦੇਣ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਜੀ ਅਖਬਾਰ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਪੇਜ 'ਤੇ 28 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪੈ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇਹ ਸੋ ਕਾਲਡ ਪੱਤਰਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਪੇਜ 'ਤੇ 12 ਮਈ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪੈ ਗਿਆ ਜੇ ਖਬਰ 29 ਲੱਗੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਲੀਕ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲੀਕ ਕਰਵਾਏ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ DGP ਸਾਹਿਬ ਜੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਗੈਰਤ ਬਾਕੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜੋ ਸਰਕਾਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ DGP ਨਾ ਹੋ ਕੇ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ DGP ਸਟੇਟ ਦੇ DGP ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ 120B ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਕੌਨਸਪੀਰੇਸੀ ਮਤਲਬ ਹੋ ਗਿਆ ਸ਼ਡਯੰਤਰ ਰਚਨਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਅਪਰਾਧਿਕ ਸ਼ਡਯੰਤਰ ਰਚਨਾ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਦਾ ਮਰਡਰ ਹੋਇਆ
अपराधिक 120 धारा ला के उसी मर्डर केस की एफ आई आर से सब के खिलाफ परचे इनवॉल्व होने चाहिए हैं, बाई नेम होने चाहिए हैं। मैं विजय जी होर गल का खुलासा करदा, असी छेती ही रिप्रजेंटेशन देन लगे हैं डी जी पी साहब न। खैर वो है तो फॉरमैलिटी है क्योंकि उन्होंने करना कराना इस पास तो जाने नहीं ना पंजाब के डी जी पी ने ना सरकार ने। भगवंत मान साहब खुद बैठ के अनाउंस कर दें वी आई पी कल्चर खत्म कर रहे हैं। वी आई पी कल्चर खत्म कर रहे हैं वो भी कहते हैं भी खजाने के उत्ते जोड़ा है बोझ घटूगा भी पैसे उन्हें खजाने भी आवगे कि सही है वी वी आई पी कल्चर जो कह रहे हैं आम आदमी पार्टी कह रही है भी सिक्योरिटी घट करनी है ये सही है सिक्योरिटी घट की जा सकती है जो कानून के तहत आप गल कर लीए। देखो ये सिक्योरिटी रिव्यूज होंगे ने मैं फिर दसिया भी जी रिव्यू तो बाद घट की जा सकती है रिव्यू तो घट कर दिया जे लगता है कि विजय जी को 10 सिक्योरिटी गार्ड ने बट उन्होंने लड़ 3 की हैगी है कोई ना सिक्योरिटी थ्रैट है नहीं है तो वो रिव्यू होंगी है वो की होंगे एम एच ए तो लेके सारे लेके अपना सारा थले स्टेट लैवल से लेके सारी डिस्कशन होकर रिव्यू कमेटीज होंगे। पर मैं फिर जोर दे के कहना ये ऑफिशियल कॉन्फिडेंशियल डॉकूमेंट्स होंगे सीक्रेट डॉकूमेंट्स होंगे ये डॉकूमेंट्स तुम बाहर नहीं कढ़ सकते जिहड़े कि आम आदमी पार्टी ने जिन्हों कहने खिलार के धरते सारे अखबारों तो लेके वे वे सोशल मीडिया पेजा से पीसिया तक भी करते हैं कई ने तो ये डॉकूमेंट्स के उपर ये कंप्लीटली एक्ट अगेंस्ट स्टेट है। मैं फिर कह रहा जे जे कि किसी होर ने ओपोजिशन ने किया होंगे सडिशन चार्ज वज स्टे है ऑनर सुप्रीम कोर्ट नहीं ये देश द्रोह का मुकदमा दर्ज होंगे डॉकूमेंट लीक होने। मैं फिर दस रहा डी जी पी साहब न दस रहा बेनती कर रहे हैं असं छेती रिप्रजेंटेन देन लगे हैं क्योंकि एक फॉरमैलिटी होंगी है वो कलॉज हों जरूरी होंगे जुलाई के फस्ट वीक ऑनरेबल हाई कोर्ट जाके रिट पा के जवाब सरकार से मंगा और ये दोषियों के जोड़े कि सिद्धू मूसेवाले दे मर्डर के हिस्सेदार मैं कहूँगा उन्होंने भागी ने तो प्लस पंजाब के होर साढ़े जत्थेदार साहब की जी सिक्योरिटी लैप्स हुई है जो सिक्योरिटी विड्रॉ करन दे चर्चावां कीतियां गईयां अपने पोलीटिकल बेनीफिट्स वास्ते इन्हां दे खिलाफ असी एट एनी कॉस्ट परचा दर्ज करा के हटांगे ताकि साढ़े पंजाब का माहौल पंजाब की सरकार ही खराब कर रही है वो अगे तो ना कर सके। हम अहम सवाल होंगे सिक्योरिटी तुम कहने भी वापस की जा सकती है जो सिक्योरिटी वापस ले ली है रिव्यू रिव्यू कमेटी होंगी रिव्यू कमेटी में फैसला जाना होंगे रिव्यू कमेटी देखती है कि कल कोई भी जो वी वी आई पी कल्चर की गल कर रहे हैं खत्म करना है कल फिर किसी थ्रैट आ जाए तो कल फिर किसी की हत्या हो जाए जिसकी सिक्योरिटी वापस ली है फिर उसका जिम्मेवार कौन है। देखो वीर एक सब तो वड्डा सवाल मैं थोड़े माध्यम से सरकार को कहना चाहना है कि अरविंद केजरीवाल रहने वाला दिल्ली का चीफ मिनिस्टर है दिल्ली का उदे 90 कमांडो जिहड़े पंजाब पुलिस के जिहड़े अनऑफिशियली असीं रेट च लिखांगे जे सरकार मैं आर टी पाई हुई है वैसे जे एडमिशन कर दी वो भी विड्रॉ होणगे क्योंकि तुसीं अदर जुडिक्शन च जाके तुहानूं याद होएगा पोंटीचड्डा वाला केस पोंटीचड्डा वाले केस जिहड़ा मर्डर होया सी तां 6 गनमैन उन्हां कोल पंजाब पुलिस दे सीगे तो ऑनरेबल हाई कोर्ट से एच के अरोड़ा ने रिट फाइल की पी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल की थी और 6 गनमैन विड्रॉ हुए थे बाद उन्होंने सारे परिवार तो गनमैन विड्रॉ हुए थे क्योंकि अदर स्टेट का कोई सैलीब्रिटी है या कोई लीडर है उन्हों दूजी स्टेट जी सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकती। हुण मैं फिर सवाल उत्थे खड़ा है कि अरविंद केजरीवाल की सिक्योरिटी रिव्यू करके किन्नी सिक्योरिटी विड्रॉ की गई पंजाब सरकार वालों घल्लूघर नूं दिंदे हुए और पंजाब सरकार कल पलटी है इत्थे तो बड़े बड़े दावे करती है कि असी जी वी आई पी कल वी वी आई पी कल्चर खत्म कर रहे हैं तो असी सिक्योरिटी विड्रॉ कर रहे हैं लोगों की कल जो हाई कोर्ट ने फेरिया इन्हें तो फिर इन्होंने कहा जी अभी सिर्फ 6 दिन वास्ते विड्रॉ की सी जे 6 दिन वास्ते सिक्योरिटी विड्रॉ की सी तो यह फेसबुक सोशल मीडिया प्रोपोगंडा बाकी स्टेट्स क्या हिमाचल ते गुजरात के इलैक्शन जितने वास्ते या हरियाणा के इलैक्शन लड़न वास्ते किया गया सीगा जिदे करके साडे पंजाब का एक पुत मारिया गया इन्हों का की गया कि भगवंत मान अपने न्याणे पंजाब बुलाऊगा कि इत्थे आके रहन ओह लोगों के पुत्तों का कहिंदा है भी असीं पंजाब नूं इन्ना सुखाला बनावांगे कि लोगों के न्याणे आके लोग आके पंजाब च रहना पसंद करनगे। यार जिहड़ा पंजाब के कल्चर नूं डिवैलप कर रहा सीगा किहड़ा सिंगर मैनूं दस दो अज पंजाब च रहना चाहुंदा है वो कल्ला ही कलौता ऐसा सीगा जिहड़ा अपने पिंड च टिब्बियां दा पुत्त कहा जांदा उहनूं जिथे रेते के टिब्बे होंदे सी बड़े बड़े बुरा हाल सी पिंड दा उत्थे पिंड च रहिंदा सीगा पिंड च रह के अपने कल्चर नाल लोगों नूं जोड़ रहा सीगा उदा मर्डर हो गया जिहड़ा वाकई पंजाब च लोगों नूं लियाण दी मुहिम जिहने शुरू कीती होई सीगी उहदा कतल हो जांदा ते आप दे न्याणे बैठे ने बाहर बुलावे ना अपने न्याणे नूं जे पंजाब इन्ना सेफ है जे कहिंदा भी उरे कुछ नहीं सब कुछ ठीक है कानून व्यवस्था वधिया ते बुलावे अपने न्याणे नूं क्यों नहीं बुलांदा क्यों राघव चड्डा 6-6 जिफियां चक्की फिरदा 45-45 कमांडो चक्की फिरदा किहड़ा पंजाब दा इहो राज्य सभा मैंबर मैनूं दस दो कि जिहदे कोल इन्ने कमांडो फिआं ने जिफियां हैगियां कौन है राघव चड्डा पंजाब दा भी दस्सो तां की लैणा देणा उहदा पंजाब दे नाल इक राज सभा सीट देती ना उहनूं बाकी मैं असीं तां कहांगे अपनी रिट च भी कि बाकी राज्य सभा मैंबरां दी पंजाब दे भी सिक्योरिटी रिव्यू करो।
दसो उन्होंने को किन्ने किन्ने कमांडो ने किन्ने किन्ने ने यह जहाँ राघव चड्डे की है भी जेडे पंताली गनमैन दिए गए हैं यह जहाँ अरविंद केजरीवाल की है कि जो मुख्यमंत्री का वो जेड प्लस सिक्योरिटी भी ले फिर सेंटर सरकार से पंजाब के भी 90 कमांडो ले फिर यह जहाँ की है दसण तो सही ना जिम्मेवारी की गल करिए जो जिम्मेवारी बनती किस की बनती है कि इस नाल कतल होया सिद्धू मूसेवाल का कि उसकी सिक्योरिटी वापस ले लेगी कागज जनतक हो गए जो कागज जनतक ना होंगे कि देखो पता की है एक जिहड़े बंदे नूं थ्रैट परसैप्शन हुंदी है ना एक चीज़ ला के चलो कि जिन्हों सरकारी गनमैन मिलिया हुंदा ना तो चाहे कोई गैंगस्टर है चाहे कोई दूजा बंदा है वो थोड़ा जिहा उहनूं हथ पाण तों डरदा है क्योंकि उहनूं ऐ हुंदा है कि जे किते कोई सरकारी मुलाजम नूं कोई गोली हिट कर गया कुछ हो गया कल नूं ऐ ना होवे पुलिस साडी वैरी हो जाए तो वह एक मन च डर बनिया रहिंदा है। तो जब थ्रैट परसैप्शन ऑलरेडी सी एम एच ए की भी जिहड़ी रिपोर्ट सीगी जो कही जा रही है कि वह भी यही कहिंदी सीगी भी उह सिक्योरिटी उल्टा वधाई जाए कदी उहदे कोल 10 गनमैन सीगे फिर 4 रह गए फिर 2 करते यार जिहड़े बंदे नूं शरेआम ही थ्रैट परसैप्शन है मोहाली च बैठ के फिट आप कह रही है उन्होंने मैनेजर का नाम ले रही है भी कितना ना कितने किसी मर्डर केस इनवॉल्व है यदा मतलब थ्रैट परसैप्शन बधी हुई है अगले ने प्राइवेट अपनी बुलेट प्रूफ गड्डी रखी हुई है तो थ्रैट परसैप्शन हैगी है जब उस बंदे नूं थ्रैट परसैप्शन हैगी है तुसीं तां नाम जनतक कर रहे हो पहला क्यों नहीं किसी ने कह कुछ करत्या बई पहला भी सिद्धू मूसेवाला तुम हमेशा वीडियो देखो ट्रैक्टर से नज़र आता जीपा से नज़र आता उन्होंने प्रचार अपना सारा ट्रैक्टर से किया इलैक्शन लड़े तो लड़िया उस टाइम तो कुछ नहीं होया। अच्छा मैं काफ़ी सवाल है हुण पिछे जाइए कई हुण सोशल मीडिया से भी चलिया होया कि पहला भी गायक की हत्या हुई है वरिंदर का नाम लिया जाता है चमकीले का नाम लिया जाता है कहिंदे उस समय कि आम आदमी पार्टी सरकार हैगी सी उस समय तो नहीं की सी आम आदमी पार्टी सरकार। देखो जे तुसीं उस टाइम जदों चमकीले का मर्डर होया टैरोरिज्म सीगा टैरोरिज्म टाइम तो हज़ार ही लोग जिहड़े हैगे ने ते ओ मौत दे घाट उतारे गए मैं उही तां कहिंदा भी 1984 वाला दौर अज वो याद आना शुरू हो गया उत्ते अगले दिन 2 बंदे बस लुट रहे ने उस तो बाद फिर उस दिन अमृतसर मर्डर हुंदा है कल फिर 2 मर्डर हुंदे हैं रोज़ कतल हो रहे हैं ते अज पंजाब दा बच्चा बच्चा ये सोच रहा है कि जे असीं घरों जाना है तो शाम नूं टाइम सिर घर आना है कि ते ए ना होए कि रात नूं कोई ना कोई कंडा कढ जाए क्योंकि सरकार सुत्ती पई है सरकार हिमाचल ते गुजरात दे इलैक्शन और हरियाणा दे इलैक्शन च बिजी है या पंजाब दी लुट करन वास्ते बिजी है तो उधर लगी हुई है लॉ एंड ऑर्डर ते सरकार दा कोई ध्यान नहीं है लॉ एंड या तो कह लिए लॉ एंड ऑर्डर ते सरकार अनाड़ी है या फिर ये कह दी है कि सरकार सिर्फ अपनी धुन चल रही है लोगों नाल की वरत रहा लोगों नाल की हो रहा वो उधर सरकार नूं कोई लेना देना नहीं हैगा। बट इट्स रियली अनफॉर्चुनेट कि सरकार जिहड़ी चीज़ ते संजीदा होना चाहिदा सीगा देखो यू टर्न तां इत्थे वज ही गया ना हुण तुसीं एक माँ का पुत मरवा के अड्डा वड्डा सैलीब्रिटी मरवा के तो उसके बाद तुम अज कह रहे जी अभी 6 तरीक तो सब की सिक्योरिटी द्वारा वापस कर देंगे तुम एक पासे तो पब्लिसाइज कर रहे हो लोगों दस रहे हो कि भाई अभी विजय की सिक्योरिटी खोली हूँ जिन्हें जिंद दुश्मनी हैगी विजय नाल हो लो सीधे तो दुए पासे तुम कह रहे हो तो फिर भी घल्लूकारे वास्ते 6 दिन वास्ते की मतलब तुम मजाक समझा होया सोशल मीडिया कंपेन थोड़ी चला रहे हो तुम सरकार चला रहे हो। मैं फिर कहना चाहना भगवंत मान कि भाई ये सोशल मीडिया कंपेन नहीं है कि जे माड़ी जी गलत चल गई तो वो ट्वीट डिलीट कर लोगे या विड्रॉ कर लोगे ये सरकार है सरकार चलाने वास्ते हर एक चीज़ नूं घोख के ध्यान नाल रखना पैंदा है। पर दूजी गल ये भी हैगी है कि पंजाब जिहड़ा है दिल्ली और पंजाब दे विच फस के रह गया समझ नहीं आ रहा कि ना अफसरां नूं समझ आ रहा हुक्म असीं दिल्लियों लईए पंजाब तों लईए ना होर किसी नूं समझ आ रहा तो मैनूं लगदा उहदा भी एक वड्डा खामियाजा पंजाब भुगत रहा है। तुसीं सारी गल मैं सुनी है सिक्योरिटी लैके सिक्योरिटी के जो कागज़ सन जो लीक किए गए डॉक्यूमेंट की उस उपर भी कितना कि कोर्ट में जानगे सतबीर वाली है भी क्यों डॉक्यूमेंट लीक किए गए सरकार आप खुद इश्तहार दे के दस दी सी VVIP कल्चर जो है पंजाब विचों खत्म किया जाऊगा 424 जो VIP ने उन्होंने सिक्योरिटी वापस ली जाएगी उस बाद एक पत्रकार भी जनतक कर देंगे ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के उपर लिस्ट कि हो सकता सी दूसरे पक्ष कोर्ट जाने की गल कर रहे हैं कि सरकार को सवाल हो कि रिट विच सवाल किए जाएंगे जा दूसरे पासे जो हथियार आए थे कि हथियार आए किस कोल सी पाकिस्तान तो आए थे या किसी होर देश तो आए थे इस उपर सरकार की जवाब देगी ये पहलू देखने वाला होएगा।